बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं उस्ताद ग़ुलाम रसूल। आज का मौजू है बकरियों को नज़ला ज़ुकाम खांसी हो जाए तो उसका इलाज। और उसका इलाज बताने से पहले जो नए दोस्त हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक का बटन भी दबाएं। प्यारे दोस्तों, ये जब बकरियों को नज़ला ज़ुकाम खांसी हो जाती है तो फिर एक तो उसका इलाज फिल फौर करना होता है ताकि बकरियों को वीकनेस ना हो जाए, चूँकि फिर वो चारा भी छोड़ जाती हैं, पानी भी नहीं पीती और हल्का फुल्का बुखार भी बीच में चलना शुरू हो जाता है। तो बकरियां जो होती हैं उनकी सेहत दिन दहाड़ों में बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है। तो उसका आपको मैं इलाज बताता हूँ। सबसे पहले तो आपको एक मैं इंजेक्शन बताता हूँ, वो ले लिया करें। उसका नाम है टेलोपेन। ये जो टेलोपेन इंजेक्शन है ये ले लिया करें और ये बकरियों को लगाएं और 24 घंटे के बाद फिर दोबारा रिपीट करना है। और जितना भी खांसी हो गई, नज़ला ज़ुकाम, आपके 3 इंजेक्शन लगने से 100% दुरुस्त हो जाएगी। लेकिन पहला इंजेक्शन लगाने से काफ़ी से ज़्यादा बेहतरी होगी। और इसके अलावा नंबर 2 ये तरीका है कि आप जी एंटी एलर्जी गोली लें। और इसके अलावा आप जो है सिरप भी लें जो कि बलगम एंटी होता है, कोई हाइड्रोलिन, सिरोलिन, कोई भी। और इसके अलावा आप जो एंटी एलर्जी गोली है बेटनीलान भी ले सकते हैं, ज़र्टेक भी ले सकते हैं, बेटरीसोल भी ले सकते हैं। तो ये जो है इसके अलावा पैनाडॉल, आप एक गोली पैनाडॉल और एंटी एलर्जी 2 गोली और 3 चम्मच सिरप के, ये एक कप कावे का बनाकर उसमें मिक्स करके बकरियों को पिलाएं। और सुबह शाम देना है। और इंशाअल्लाह ताला आपने 3 दिन तक ये दिया तो इंशाअल्लाह ताला आपकी बकरियों का नज़ला ज़ुकाम और खांसी जो है ख़त्म हो जाएगी। और ज़्यादा बलगम की सूरत में आप जो वेंटोलिन टैबलेट है वो भी मिक्स करनी है बीच में, 2 गोलियां वेंटोलिन वो भी बीच में मिक्स करनी है। तो प्यारे दोस्तों, ये था नज़ले ज़ुकाम खांसी का इलाज। तो प्यारे दोस्तों, आज के लिए ये एक छोटा सा मशवरा था। अगर आपने इस पर अमल किया तो इंशाअल्लाह ताला आपका फ़ायदा होगा और जानवर दुरुस्त हो जाएंगे और इंशाअल्लाह फिर आप दुआ भी देंगे। तो अब मैं प्यारे दोस्तों इजाज़त चाहता हूँ। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफ़िज़। नासिर।